ୱେଲକମ୍ ଟୁ ହରେ କୃଷ୍ଣ ବାୟୋଲୋଜି। ତ ଆଜି ଆମେ ଡିସ୍କସ୍ କରିବା ପ୍ଲିଓଟ୍ରୋପି ବାବଦରେ। ତେଣୁ ଯେଉଁମାନେ ନୂଆକରି ମୋ ଚ୍ୟାନେଲ୍କୁ ଆସିଛନ୍ତି, ପ୍ଲିଜ୍ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରନ୍ତୁ, ଲାଇକ୍ ଏବଂ ସେୟାର କରିବାକୁ ଭୁଲନ୍ତୁ ନାହିଁ। ଭିଡ଼ିଓଟି ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ରୂପେ ଦେଖିବାକୁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଅନୁରୋଧ। ତେଣୁ ଆସନ୍ତୁ ଆଜିର ଟପିକ୍ ଡିସ୍କସ୍ କରିବା ପ୍ଲିଓଟ୍ରୋପି। ପ୍ଲିଓଟ୍ରୋପି କ'ଣ ଏବଂ ବହୁତ ସାରା ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ବାବଦରେ ଆମେ ଏଠି ଡିସ୍କସ୍ କରିବା। ଆସନ୍ତୁ ଦେଖିବା ପ୍ଲିଓଟ୍ରୋପି କ'ଣ। ତୋ ପ୍ଲିଓଟ୍ରୋପି ର ଟର୍ମ ଯଦି ଆମେ କହିବା, ଯଦି ଦ ଟର୍ମ ପ୍ଲିଓଟ୍ରୋପି ରେଫର୍ସ ଟୁ ଦ ସିଚୁଏସନ୍ ଇନ୍ ହ୍ୱିଚ୍ ଇ ଜିନ୍ ଇନ୍ଫ୍ଲୁଏନ୍ସ ମୋର ଦେନ୍ ୱାନ୍ ଟ୍ରେଟ୍। ଯେଉଁ ନର୍ମାଲି ଆମେ ଆଜ୍ୟୁମ୍ କରିଥାଉ ଯେ ୱାନ୍ ଜିନ୍ ଆଫେକ୍ଟ ଅର୍ ୱାନ୍ ଜିନ୍ ଗିଭ୍ସ ଦ ୱାନ୍ କ୍ୟାରେକ୍ଟରେଟ୍, ଏ କେସ୍ରେ ଆମେ ଯଦି କହିବା, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ହିୟର୍ ଇନ୍ ଦଟ୍ କେସ୍ ପ୍ଲିଓଟ୍ରୋପି କେସ୍, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଏ ଜିନ୍ ଇନ୍ଫ୍ଲୁଏନ୍ସେସ୍ ମୋର ଦେନ୍ ୱାନ୍ ଟ୍ରେଟ୍। ତେଣୁ ଏ କେସ୍ରେ କ'ଣ ହେଉଛି ନା, ଯେତେ ଗୋଟିଏ ଜିନ୍ କ'ଣ କରୁଛି ନା, ବହୁତ ସାରା ଟ୍ରେଟ୍କୁ କ'ଣ କରୁଛି ନା, ଇନ୍ଫ୍ଲୁଏନ୍ସେସ୍ କରୁଛି। ସୋ ଇଟ୍ ଇଜ୍ ଦ ଫେନୋମେନନ୍ ଇନ୍ ହ୍ୱିଚ୍ ଏ ସିଙ୍ଗିଲ୍ ଜିନ୍ ପ୍ରଡ଼କ୍ଟ ମେ ପ୍ରଡ୍ୟୁସ୍ ମଲ୍ଟିପୁଲ୍ ଅର୍ ମୋର ଦେନ୍ ୱାନ୍ ଫିନୋଟାଇପିକ୍ ଇଫେକ୍ଟ। ତେଣୁ ଯେତେବେଳେ ଗୋଟିଏ ଜିନ୍ର ପ୍ରଡ଼କ୍ଟ ବା ଜିନ୍ କ'ଣ କରୁଥିବ ନା, ପ୍ରଡ୍ୟୁସ୍ କରୁଥିବ ମଲ୍ଟିପୁଲ୍ ଅର୍ ମୋର ଦେନ୍ ୱାନ୍ ଫିନୋଟାଇପିକ୍ ଇଫେକ୍ଟ। ଯେତେବେଳେ ଆମେ ନର୍ମାଲି କ'ଣ କହୁଛୁ ନା, ଗୋଟିଏ ଜିନ୍ ହିଁ କ'ଣ କରୁଛି ନା, ଗୋଟିଏ ଟ୍ରେଟ୍କୁ ହିଁ ରେଗୁଲେଟ୍ କରୁଛି ବା ଏଫେକ୍ଟ କରୁଛି ବା ଇନ୍ଫ୍ଲୁଏନ୍ସ କରୁଛି। ବଟ୍ ହିୟର୍ ଇନ୍ ଦଟ୍ କେସ୍ ପ୍ଲିଓଟ୍ରୋପି ଦେର୍ ଆର୍ ଏ ସିଙ୍ଗିଲ୍ ଜିନ୍ ଅର୍ ମେ ବି ଦ ସିଙ୍ଗିଲ୍ ଜିନ୍ ପ୍ରଡ଼କ୍ଟ ମେ ପ୍ରଡ୍ୟୁସ୍ ମଲ୍ଟିପୁଲ୍ ଅର୍ ମୋର ଦେନ୍ ୱାନ୍ ଫିନୋଟାଇପିକ୍ ଇଫେକ୍ଟ। ସୋ ଆମେ ଯେଉଁ କଥା ମୁଁ କହିଲି ଯେ ଇଟ୍ ଇଜ୍ ଜେନେରାଲି ଆଜ୍ୟୁମ୍ ଦାଟ୍ ୱାନ୍ ଜିନ୍ ଆଫେକ୍ଟସ୍ ୱାନ୍ ଟ୍ରେଟ୍, ବଟ୍ ଦେର୍ ଆର୍ ଇନ୍ଷ୍ଟାନ୍ସେସ୍ ଇନ୍ ହ୍ୱିଚ୍ ଏ ସିଙ୍ଗିଲ୍ ଜିନ୍ ଇନ୍ଫ୍ଲୁଏନ୍ସେସ୍ ମୋର ଦେନ୍ ୱାନ୍ ଟ୍ରେଟ୍, ଏବଂ ସଚ୍ ଜିନ୍ସ ଆର୍ କଲ୍ଡ ଏଜ୍ ପ୍ଲିଓଟ୍ରୋପିକ୍ ଜିନ୍ସ। ତେଣୁ ଯେଉଁ କେସ୍ରେ ଗୋଟିଏ ଜିନ୍ ବହୁତ ସାରା କ୍ୟାରେକ୍ଟରକୁ ରେଗୁଲେଟ୍ କରୁଥିବ ବା ଇନ୍ଫ୍ଲୁଏନ୍ସେସ୍ କରୁଥିବ, ସେ ପ୍ରକାର ଜିନ୍କୁ ଆମେ କ'ଣ କହିବା ନା, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ପ୍ଲିଓଟ୍ରୋପିକ୍ ଜିନ୍ ବୋଲି କହିବା, ଏବଂ ସଚ୍ ଫେନୋମେନନ୍ ଇଜ୍ କଲ୍ଡ ପ୍ଲିଓଟ୍ରୋପି ଜିନ୍, ଏବଂ ସେ ପ୍ରକାର ଫେନୋମେନନ୍କୁ ଆମେ କ'ଣ କହିବା ନା, ପ୍ଲିଓଟ୍ରୋପି ଜିନ୍ ବୋଲି କହିବା। ଯଦି ଆମେ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ଦେଖିବା, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ବହୁତ ସାରା ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ଅଛି। ତ ପ୍ରଥମ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ଯଦି ଆମେ ଯିବା, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ସିଡ୍ କୋଟ୍ କଲର୍ ଜିନ୍ ଅଫ୍ ସୁଇଟ୍ ପି। ଯେଉଁ ସୁଇଟ୍ ପି ପ୍ଲାଣ୍ଟ ତା'ର ଯଦି ଆମେ ଦେଖିବା, ଯେଉଁ ସିଡ୍ର ଯେଉଁ କୋଟ୍ କଲର୍ ପାଇଁ ଯେଉଁ ଜିନ୍ ରେସ୍ପନ୍ସିବୁଲ୍, ସେ କେବଳ ସେ ସିଡ୍ର କୋଟ୍ କଲର୍କୁ ରେଗୁଲେଟ୍ କରେନି, ବଟ୍ ଅଲସୋ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ୍ସ ଫ୍ଲାୱାର୍ର କଲର୍, ରେଡ୍ ସ୍ପଟ୍ ଇନ୍ ଲିଫ୍ ଏକ୍ସିଲ୍, ଯେଉଁ ଲିଫ୍ ଏକ୍ସିଲ୍ରେ ସବୁ ରେଡ୍ ସ୍ପଟ୍ ଡେଭଲପ୍ ହୋଇଥାଏ ତାକୁ ରେଗୁଲେଟ୍ କରିବା ସହିତ ଫ୍ଲାୱାର୍ର କଲର୍ଟାକୁ ମଧ୍ୟ ସେ କିଛି ରେଗୁଲେଟ୍ କରେ, ଏବଂ ତା ସହିତ ସିଡ୍ କୋଟ୍ କଲର୍କୁ ରେଗୁଲେଟ୍ କରେ। ସୋ ହିୟର୍ ୱି ସି ଦ୍ୟାଟ୍ ୱାନ୍ ଜିନ୍ କ୍ୟାନ୍ ରେଗୁଲେଟ୍ ଦ ସିଡ୍ କୋଟ୍ କଲର୍ ଏଜ୍ ୱେଲ୍ ଏଜ୍ ଫ୍ଲାୱାର୍ କଲର୍, ରେଡ୍ ସ୍ପଟ୍ ଇନ୍ ଲିଫ୍ ଏକ୍ସିଲ୍। ସୋ ୱି କ୍ୟାନ୍ ସେ ଦିସ୍ ଇଜ୍ ଦ ଆମେ କହିବା ଏ ଜିନ୍ ଇନ୍ଫ୍ଲୁଏନ୍ସେସ୍ ମୋର ଦେନ୍ ୱାନ୍ ଟ୍ରେଟ୍। ସୋ ଦିସ୍ ଇଜ୍ ଦ ପ୍ଲିଓଟ୍ରୋପି ବୋଲିକି ଆମେ କହିବା। ସୋ ପ୍ଲିଓଟ୍ରୋପିର ଏନଦର ଏକ୍ସାମ୍ପଲ୍ ଯଦି ଆମେ କହିବା, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଇନ୍ ଗାର୍ଡ଼େନ୍ ପି ଷ୍ଟାର୍ଚ୍ଚ ସିନ୍ଥେସିସ୍, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ସାଇଜ୍ ଅଫ୍ ଷ୍ଟାର୍ଚ୍ଚ ଗ୍ରେନ୍ସ ଆଣ୍ଡ୍ ଦ ସେପ୍ ଅଫ୍ ଦ ସିଡ୍ ଇଜ୍ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ୍ଡ ବାଇ ୱାନ୍ ଜିନ୍, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଜିନୋଟାଇପ୍ସ ଆଣ୍ଡ୍ ଫିନୋଟାଇପ୍ସ ଫର୍ ଦ ଟ୍ରେଡ୍ସ ଆର୍ ଏଜ୍ ଫଲୋଜ୍। ଯଦି ଆମେ କହିବା, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଗୋଟିଏ ଜିନ୍, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ମନେକର କ୍ୟାପିଟାଲ୍ ବି କ୍ୟାପିଟାଲ୍ ବି ଯେତେବେଳେ ଫର୍ମ ରହୁଛି, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ସିଡ୍ଟା ରାଉଣ୍ଡ୍ ହେଉଛି ଏବଂ ଷ୍ଟାର୍ଚ୍ଚ ଗ୍ରେନ୍ଟା ଲାର୍ଜ ହେଉଛି। ଯେତେବେଳେ କ୍ୟାପିଟାଲ୍ ବି ସ୍ମଲ୍ ବି ହାଇଡ୍ରୋଜାଇଗସ୍ ଫର୍ମରେ ରହୁଛି, ସେତେବେଳେ ସିଡ୍ଟା ରାଉଣ୍ଡ୍ ହେଉଛି ଏବଂ ଇଣ୍ଟରମିଡ଼ିଏଟ୍ ସାଇଜ୍ ଷ୍ଟାର୍ଚ୍ଚ ଗ୍ରେନ୍ ଡେଭଲପ୍ ହେଉଛି। କିନ୍ତୁ ଯେତେବେଳେ ସ୍ମଲ୍ ବି ଯେତେବେଳେ ହୋମୋଜାଇଗସ୍ ରିସେସିଭ୍ ଫର୍ମରେ ରହୁଛି, ସିଡ୍ ୱିଲ୍ ବି ରିଙ୍କିଲ୍ ସିଡ୍ ଆଣ୍ଡ୍ ସ୍ମଲ୍ ଷ୍ଟାର୍ଚ୍ଚ ଗ୍ରେନ୍ସ। ତେଣୁ ଏ କେସ୍ରେ ଆମେ କହିପାରିବା ଯଦି ୱାନ୍ ଜିନ୍ ଇନ୍ଫ୍ଲୁଏନ୍ସେସ୍ ମୋର ଦେନ୍ ୱାନ୍ ମାନେ ୱାନ୍ ଟ୍ରେଡ୍ ବୋଲିକି ଆମେ କହିବା, ଯେ ଏ କେସ୍ରେ ଯେତେବେଳେ ହୋମୋଜାଇଗସ୍ ଡୋମିନାଣ୍ଟ ଫର୍ମରେ ରହୁଛି ବା ହେଟ୍ରୋଜାଇଗସ୍ ଫର୍ମରେ ରହୁଛି, ସିଡ୍ ରାଉଣ୍ଡ୍ ହେଉଛି, ଯେତେବେଳେ ହୋମୋଜାଇଗସ୍ ଡୋମିନାଣ୍ଟ ଫର୍ମରେ ରହୁଛି, ସେ ଯେଉଁ ଷ୍ଟାର୍ଚ୍ଚ ଗ୍ରେନ୍ ଡେଭଲପ୍ ହେଉଛି ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଲାର୍ଜ ହେଉଛି, ଏବଂ ଯେତେବେଳେ ହେଟ୍ରୋଜାଇଗସ୍ ଫର୍ମରେ ରହୁଛି ଦ୍ୟାଟ୍ ଷ୍ଟାର୍ଚ୍ଚ ଗ୍ରେନ୍ ଇଣ୍ଟରମିଡ଼ିଏଟ୍ ହେଉଛି, ଏବଂ ଯେତେବେଳେ ରିସେସିଭ୍ ଫର୍ମରେ ରହୁଛି ସେତେବେଳେ ଷ୍ଟାର୍ଚ୍ଚ ଗ୍ରେନ୍ ସ୍ମଲ୍ ହେଉଛି। ତେଣୁ ଦିସ୍ ଇଜ୍ ଅଲସୋ ଏନ୍ ଏକ୍ସାମ୍ପଲ୍ ଅଫ୍ ପ୍ଲିଓଟ୍ରୋପି। ସେମିତି ଏକ୍ସାମ୍ପଲ୍ ଥ୍ରୀ କହିବା ଯଦି, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଭେଷ୍ଟିଜିଆଲ୍ ୱିଙ୍ଗ୍ ଜିନ୍ ଅଫ୍ ଡ୍ରୋସୋଫିଲା। ଯେଉଁ ଡ୍ରୋସୋଫିଲା ନଟ୍ ଓନ୍ଲି କଜେସ୍ ଦ ଭେଷ୍ଟିଜିଆଲ୍ ୱିଙ୍ଗ୍, ବଟ୍ ଅଲସୋ ସେ କେବଳ ଯେଉଁ ଭେଷ୍ଟିଜିଆଲ୍ ୱିଙ୍ଗ୍ ଜିନ୍ ଯେଉଁ ଥାଏ ଭେଷ୍ଟିଜିଆଲ୍ ୱିଙ୍ଗ୍ ପାଇଁ, ତ ସେ ଜିନ୍ କେବଳ ଭେଷ୍ଟିଜିଆଲ୍ ୱିଙ୍ଗ୍ ହିଁ ଡେଭଲପ୍ କରେନି, ବଟ୍ ସେ ବ୍ରିଙ୍ଗ୍ ଏବାଉଟ୍ ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ଅଫ୍ ବ୍ରିଷ୍ଟିଲ୍ସ, ଆଫେକ୍ଟ ଦ ଷ୍ଟ୍ରକ୍ଚର୍ ଅଫ୍ ରିପ୍ରଡ଼କ୍ଟିଭ୍ ଅର୍ଗାନ୍,
रिप्रोडक्टिव ऑर्गन रो स्ट्रक्चर को मध्य अफेक्ट करे एवं एग लाइन कैपेसिटी को मध्य रिड्यूसेस कर थाए तेणु दिस इज अल्सो आम कह दैट इज वन जीन रेगुलेटेड द मेनी आर मल्टीपल ट्रेड बोलिक आम कह मोर देन वन ट्रेड तेणु दिस इज अल्सो एन एग्जाम्पल अफ अ प्लियोट्रोफी. So here we see that is one of the classical example of pleiotropy, that is hemoglobin sickle cell type of HBS beta allele provides the classical example of pleiotropy in homozygous state, that is HBS beta jo homozygous form jodi thibo that patient will die of anemia called sickle cell anemia. जोटा सिकल सेल एनीमिया कही था बट इन हेटरोजाइगस कंडीशन दैट इज एचबीए जोटा नॉर्मल फॉर्म एंड एचबीएस जोटा कि आम कौन हिमोग्लोबिन अबनॉर्मल हिमोग्लोबिन दैट हेटरोजाइगस फॉर्म जो रोज द पेशेंट सफर्स फ्रॉम मिल्ड एनीमिया एंड एट द सेम टाइम शो रेजिस्टेंस टू मलेरिया कॉज्ड बाय पी फाल्सिफॉर्म तेणु जो मलेरिया डिजीज होता है ताकू से रेजिस्ट करते हैं जितेबाला ये हेट्रोजाइगस फॉर्म रही है बट इट आम कह दैट इज मिल्ड एनीमिया दैट इज एज ए कैरियर एंड सफर्स फ्रॉम एनीमिया. सो दिस इज एन ऑटोसोमल हेरिडिटरी डिजऑर्डर बोलिक आम कही था. सो इन ह्विच द एरिथ्रोसाइट बिकम सिकल सेप्ट मैंने दा भाया सेप हो जाए सिकल सेप होता है अंडर ऑक्सीजन डेफिशिएंसी जो ऑक्सीजन रो डेफिशिएंसी क्रिएट हुए से जो ब्लड सेल गुड़ाक इट बिकम्स सिकल सेप्ट. द डिजऑर्डर इज कॉज्ड बाय द फॉर्मेशन ऑफ अबनॉर्मल हिमोग्लोबिन दैट इज कॉल्ड हिमोग्लोबिन एस. तो बर्तमान आम देखा जो जो हिमोग्लोबिन एस नॉर्मल हिमोग्लोबिन ठारु कि को प्रकार केस रे डिफर हेता एवं मॉलिक्युलर स्ट्रक्चर जदि समान पर देखिबा जे गुटे प्रकार म्यूटेशन नै थाए तो से म्यूटेशन थ्रू रे को जगह कोन एमिति चेंजेस हे थाए जोंथि पई कि नॉर्मल हिमोग्लोबिन कन्वर्टेड इनटू अबनॉर्मल हिमोग्लोबिन दैट इज हिमोग्लोबिन एस को कन्वर्ट हेते देखिबा आसो. सो अबनॉर्मल हिमोग्लोबिन बा हिमोग्लोबिन एस differ from normal hemoglobin that is hemoglobin A in only one amino acid. गोटे amino acid रे ही ये कौन हुए ना differ करते हैं तो कौन से amino acid ना the substitution of valine molecule for a glutamic molecule. तो मैंने normal condition रे glutamic acid थी ला बड़े sixth position रे जो हमें hemoglobin देखिबा that is there are two alpha chain and two beta chain. तेणु यार जो बीटा चेन थाए तो से जो बीटा चेन रे गोटे जो मैंने गोटे बीटा चेन रे तो सिक्स पोजिशन जो थाए आमर अमीनो एसिड सिक्वेंस जो सिक्स पोजिशन जो ग्लूटामिक एसिड थाए से ग्लूटामिक एसिड बदल रिसब्स्टिट्यूट हुए रिप्लेस्ड हुए किए ना भालेन ड्यू टू आमर कौन हुए ना म्यूटेशन जो म्यूटेशन हवा द्वारा ग्लूटामिक एसिड केस रे बसी थाए किए ना भालेन बसी थाए तेणु जदि आम ई फर्म टा देखा दैट इज डीएनए तेणु डीएनए केस रे जी ए जी सी टी सी रहा नॉर्मल कंडीशन सिकल सेल केस रे सी केस रे कौन हो जाए ना ये जो फर्म टा म्यूटेड हो कि जो जगह ए थिला से जगह टी एवं जो टी जगह ए ही तेणु ये केस रे सिकल सेल फर्म क्रिएट है तेणु ये केस रे जितने आरएनए डेवलप हम दैट इज जी ए जी कोडन आसीबो एवं ये केस रे आसीबो कौन ना जी यू जी कोडन आसीबो तेणु ये जो कोडन एक्सप्रेस करिबो कौन ना ग्लूटामिक एसिड को ये केस रे जी यू जी एक्सप्रेस करिबो भालिन को अमीनो एसिड भालिन को एक्सप्रेस करिबो जहाँ फल ये केस रे कौन हुए ना जब हम देखिबा दैट इज प्रोलिन या पूर्व सिक्वेंस मैंने जब हम से अमीनो एसिड बा बीटा चेन रो सिक्वेंस देखियो प्रोलिन तापर लाइसिन था तो दिस इज द सिक्स्थ पोजीशन दिस इज द फिफ्थ पोजीशन द सेवंथ पोजीशन तो ये सिक्स्थ पोजीशन रे कोन होची ना देखो ये स्ट्रक्चर सेम बट देयर इज सम चेंजेस ड्यू टू म्यूटेशन दैट इज इन दैट केस सो दिस इज द ग्लूटामिक एसिड रहला बेले दैट इज नॉर्मल हीमोग्लोबिन डेवलप होची व्हेयर इज इन केस ऑफ a muted form of normal hemoglobin that is sickle cell the sickle cell re kon hochi na that is valine form rochi to ei valine rahiba dwara ei case re 6th position re valine rahiba dwara jete bele oxygen ro deficiency create hue cell re
तो सेतेबेले कोन हुए ना भालिन हाइड्रोफोबिक बॉन्ड तयारी करे एवं जहाँ पड़े कोन हो जाए ना आरबीसी जो टू सम एक्सटेंट राउंडेड फॉर्म था इट बिकम्स सिकल शेप किंतु हाई कंसंट्रेशन केस रे कि माने इतर हुए नहीं बट ग्लूट नॉर्मल कंडीशन ने इज यूजुअल फॉर्म रोल सो सर्कुलर फॉर्म बाय कॉन्वेक्स फॉर्म रोल किंतु जेतोले सिकल सेल कंडीशन आछी जेतोले ऑक्सीजन रे डेफिशिएंसी क्रिएट होचे इट्स बिकम माने कोन सिकल शेप हे जाय थे तो ए कंडीशन को जे हम देखिबा जे दि जण सिकल सेल जो माने कैरियर आ कहरे बा सफर करछन सिकल सेल एनीमिया रे तो सेमान को दि जण को जे हम क्रॉस करके देखिबा कोन हुए देखिबा आस सो जते बेले हम टू हेटेरोजाइगस सिकल सेल ह्यूमन बीइंग को हम क्रॉस करेबा बा व्हेन अ ह्यूमन बीइंग मेरी दे प्रोड्यूस थ्री टाइप ऑफ चिल्ड्रन दैट इज वन इज द नॉर्मल फॉर्म एंड टू आर कैरियर फॉर्म एंड जोड़ा होमोजाइगस रिसेसिव फॉर्म जोड़ा अबनॉर्मल फॉर्म है था जरा तो नॉर्मली मरी जाए थे बा नॉर्मली डाई ही थे तो कौन फिर देखिए आज किंतु तो नो एक ऐसे देखो HbA beta एवं HbS beta जोड़ा कि हेटरोजाइगस फॉर्म एवं ई भी हेटरोजाइगस फॉर्म तो समान कर जो गैमेट प्रोड्यूस हो ची इट विल प्रोड्यूस जो तो नॉर्मल फॉर्म प्रोड्यूस कर ची दैट इज SbA beta HbA beta जोड़ा कि नॉर्मल फॉर्म बल्कि हम कहो चो नॉर्मल हीमोग्लोबिन रो ची जोड़ा कि ग्लूटामिक एसिड रो ची सिक्स्थ पोजिशन रे तो ये केस रे नॉर्मल फॉर्म रहला बट जो तो होमोजाइग हेटरोजाइगस फॉर्म क्रिएट हो ची दैट इज HbA beta HbS beta सी केस रे इट बिकम्स कैरियर दैट इज दे सफर्स मिल एनीमिया तो दे आर ऑल्सो रेजिस्टेंट टू मलेरिया बट दे सफर इन एनीमिया तो ई केस रे दे आर एक्ट एज ए कैरियर बट व्हेन इट बिकम्स होमोजाइगस रिसेसिव फॉर्म दैट मीन्स द HbS beta दैट इज दे नॉर्मली डाई सो हियर वी से दैट इज होमोजाइगस HbS beta डाई देयर फॉर द हेटरोजाइगस सिकल सेल इंडिविजुअल एंड द नॉर्मल इंडिविजुअल हैव रेशियो दैट इज 2:1 दिस इज नॉर्मल इज द वन एंड दैट इज कैरियर आर द हेटरोजाइगस सिकल सेल दिस आर द टू सो दैट इज देर आर 2:1 तेणु एट लास्ट आम सिकल सेल बाबद कह दैट इज प्लियोट्रोपी को नहीं दैट सिकल सेल एलिली अल्सो हेज द प्लियोट्रोपिक इफेक्ट्स ऑन द डेवलपमेंट ऑफ मेनी टिश्यूज एंड ऑर्गन सच एज बोन्स लंग्स किडनी स्प्लीन हार्ट एटसेट्रा तो ये सब बहुत सारा मैंने से गोटे जीन बट इफेक्ट कौच फेनोटाइपिक इफेक्ट बहुत सारा पार्टस रोच ऑर्गानिज्म डिफरेंट टिश्यू तार बोन लंग्स किडनी स्प्लीन हार्ट इत्यादि ये सब तार इफेक्ट रोच सो देन अनदर एग्जांपल देखियो फिनाइल केटोन यूरिया बाबद सो फिनाइल केटोन यूरिया दैट इज एग्जांपल 5 जते हम देखि फिनाइल केटोन यूरिया इज एन डिसऑर्डर कॉज्ड बाय म्यूटेशन इन द जीन जो जीन टा की कोडिंग करे एंजाइम फिनाइल अलानाइन हाइड्रोक्सिलेज तेणु ये म्यूटेड हो जा द्वारा डिसऑर्डर क्रिएट हवा द्वारा जो कंडीशन क्रिएट हुए बा जे डिजीज हुए ताको हम फिनाइल कीटोन यूरिया बोली कहि थौ सो हैज अ प्लियोट्रोपी इफेक्ट एंड प्रोड्यूसेस सेवरल अबनॉर्मल फिनोटाइपिक ट्रेट्स बहुत सारा अबनॉर्मल फिनोटाइपिक ट्रेट्स डेवलप करे जेंति कि अफेक्टेड इंडिविजुअल शो हेयर एंड स्किन पिगमेंटेशन एंड मेंटल रिटार्डेशन तेणु ये केस रे जो फिनाइल कीटोन यूरिया जो डिजीजटा जो जीन एक्सप्रेस करछि तो से जीन बहुत सारा फिनोटाइपिक ट्रेट्स को रेगुलेट करछि तेणु दिस इज ऑल्सो एन एग्जाम्पल ऑफ अ प्लियोट्रोपी सो ये तो सारा आम एग्जाम्पल देखिले देर आर 5 डिफरेंट टाइप्स ऑफ एग्जाम्पल्स आम देखिले सो एट लास्ट प्लियोट्रोपी रो कंक्लूजन बाबद जदि आम कहबा सो देयरफॉर इट कैन बी सेड दैट डोमिनेंस इज नॉट एन ऑटोनोमस फीचर तेणु डोमिनेंस कथा जितने आम कहू दैट इज नॉट ए ऑटोनोमस फीचर ऑफ द जीन गोटे जीन रो ऑटोनोमस फीचर नुहे डोमिनेंस और इट्स प्रोडक्ट बट इट डिपेंड्स ऑन द प्रोडक्शन ऑफ ई पर्टिकुलर फिनोटाइप फ्रॉम द जीन प्रोडक्ट तेणु जीन प्रोडक्ट रु जो पर्टिकुलर फिनोटाइप प्रोड्यूस होचे दैट आम से देखिक आम कह द जीन शोज मे बि डोमिनेंस ऑटोनोमिकली और मे बि इन इन मैंने कौन नॉन ऑटोनॉमस बोल के कह दैट इज इट रेगुलेट्स सो मेनी और मल्टीपल ट्रेड्स बोल के कह पार सो थैंक यू फॉर वाचिंग टिल द एंड प्लीज सब्सक्राइब लाइक एंड शेयर